देख सकते हैं कितना पानी है, पानी ही पानी। पटना में समुद्र की तरह पानी आ चुका है और लोगों को आने जाने में कठिनाई हो रही है। देखिए तो भैया ओ भैया देखिए बैंक आया इधर झोला हेलो गाड़ी संख्या 14224 वाराणसी रांची बुद्ध पूर्णिमा एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 8 पर आ चुकी है। May I have your attention please? Train number और ऑफिस के नीचे आप देख सकते हैं कितना पानी है। सारा गाड़ी डूबी हुई है।